नमस्कार दोस्तों, साहस होम्योपैथिक चैनल में आप सभी का स्वागत है। मैं डॉक्टर खुशबू आज आपके लिए लेकर आई हूँ वीडियो हिचकी का। जानेंगे हिचकी के कारण, लक्षण और इसके लिए कुछ होम्योपैथिक दवाइयाँ। हिचकी डायाफ्राम के अनैच्छिक दबाव के कारण होती है। डायाफ्राम एक मांसपेशी है जो आपके पेट से आपके छाती को अलग करती है और श्वास में महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है। इसमें दबाव के बाद वोकल कॉर्ड अचानक बंद हो जाता है, जिससे हिक ध्वनि उत्पन्न होती है। ज़्यादा भोजन करने, शराब पीने, अचानक उत्तेजित होने से हिचकी आना शुरू हो सकती है। कुछ मामलों में हिचकी अन्य रोग या चिकित्सक स्थिति की ओर संकेत करती है। सामान्यतः लोगों को हिचकी की समस्या कुछ मिनटों के लिए होती है। बेहद ही कम मामलों में हिचकी लंबे समय तक जारी रह सकती है। इससे आपको थकान हो सकती है और वजन भी कम हो सकता है। जानते हैं हिचकी के लक्षण। हिचकी आना एक लक्षण ही होता है। इसमें कई बार आपको छाती, पेट और गले में कसाव या दबाव सा महसूस होने लगता है। यदि हिचकी पिछले कई घंटों से लगातार हो रही है और इसके होने से आपको खाने, सोने या सांस लेने में परेशानी हो रही है, तो इस स्थिति में आपको डॉक्टर से मशवरा और डॉक्टर से मिलना चाहिए और इलाज करवाना चाहिए। इसके अलावा चलिए जानते हैं हिचकी के कारण। हिचकी आने के कारणों को दो भाग में बांटा गया है। पहला 48 घंटे से कम समय में हिचकी आने के कारण और दूसरा 48 घंटे से अधिक समय तक हिचकी आने के कारण। 48 घंटे से कम या कुछ घंटों के लिए हिचकी आने के कारण हो सकते हैं कार्बोनेटेड युक्त पेय पदार्थ पीना, बहुत ज़्यादा शराब पीना, अत्यधिक खाना, उत्तेजित होना या भावनात्मक रूप से तनाव होना, अचानक तापमान में परिवर्तन, च्युइंग गम्स या फिर टॉफ़ी के चूसने के साथ हवा निकलना। जानते हैं 48 घंटे से ज़्यादा समय तक हिचकी आने के कारण। तंत्रिका में जलन या क्षति होना लंबे समय तक हिचकी का कारण है। फ्रेनिक नसों में जलन और किसी अन्य प्रकार की क्षति, केंद्रीय तंत्रिका तंत्र संबंधी विकार, मेटाबॉलिक विकार और दवाइयों के कारण। हिचकी आने के कई और कारण हैं, मानसिक और भावनात्मक समस्याएं या फिर कोई सर्जरी। जानते हैं हिचकी के लिए कुछ होम्योपैथिक उपचार। हिचकी आ रही है तो सबसे पहली मेडिसिन है इसमें नेक्स वोमिका। इसकी 5 बूंदें रात को लें। मेडिसिन है जिनसेन 30 में। इसकी 2 बूंदें सवेरे, 2 बूंदें दिन में और 2 बूंदें शाम को लें। और साथ में कालीफॉस की 4 टैबलेट सवेरे, 4 टैबलेट दिन में और 4 टैबलेट शाम को लें। इन दवाइयों को लेने से आपको हिचकी में फ़ायदा मिलेगा, हिचकी से निदान मिलेगा। इसके अलावा खूब पानी पिएं और संतुलित आहार लें। दोस्तों, आज की वीडियो में इतना ही। उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब कर लें। अगले वीडियो में फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए धन्यवाद। नमस्कार।